नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है पूर्वी ब्यूटी और फैशन में उसी दिन सुबह मेंदी लगाते हैं कि मेंदी कब लगानी चाहिए क्योंकि मेंदी लगाई जाए मेंदी लगाने से पहले इन बातों का ध्यान रखें तो मेंदी लगाने से एक अच्छे से स्क्रब करके साफ कर ले महंदी लगाने से पहले हाथ पर किसी तरह की क्रीम ना लगाएं महंदी लगाने से पहले अपने हाथों में नीलगिरी का तेल जरूर लगा ले इससे हाथों में अच्छी खुश्बू आती है और महंदी का रंग अच्छा जचता है महंदी लगाने से पहले आप डिजाइन फाइनल करती हैं तो ऐसा करने पर आपको कोई कन्फ्यूजन नहीं होगा महंदी उसी जगे पर बैठ कर लगवाएं जहां पर पूरी रोश्नी हो ध्यान रखें कि धूप में बैठ कर महंदी ना लगवाएं नहीं तो महंदी का रंग नहीं चड़ता है महंदी को सुखाने के लिए पंखा या फिर कोई और उपाए ना करें महंदी को naturally सूखने दे दोस्तों महंदी लगाने का सही समय है रात का समय जब आप महंदी लगाएं उस समय आप खाना बना कर परिवार को खिला कर फ्री हो चुकी हो क्योंकि ऐसा करने पर आपको हाथों के लिए बहुत जादा सोचना नहीं पड़ेगा आपके सब काम हो चुके होंगे और आप आराम से अपने हाथों पर और पैरों पर महंदी लगवा सकती है आपको पता होना चाहिए कि महंदी कब लगवानी है ताकि महंदी का रंग और गहरा हो करवा चौथ के दिन आपकी महंदी की सब तारीफें करें तो आपको बता दें दोस्तों आपको कम से कम दो दिन पहले महंदी लगवानी चाहिए ताकि महंदी का रंग पूरी तरह से रच आए महंदी अपना पूरा रंग छोड़ने में समय लेती है आप जब किसी पार्टी या फंक्शन पर महंदी लगा कर जाना चाहती है तो दो दिन पहले महंदी लगवा ले इससे ये आपके हाथों पर अच्छी रचेगी और आपके हाथ देखकर लोग आपकी तारीफ करने से नही चुकेंगे अब आपको बताते हैं महंदी लगाने के बाद आपको क्या ध्यान रखना है महंदी लगाने के बाद आपको कुछ उपाए करने है जैसे कि महंदी जब सूखनी शुरू हो जाए तो नीम्बू शक्कर का घोल बनाकर कॉटन से हलके हाथों से सूखी हुई महंद गर्माहट आएगी और मेहदी का रंग और भी गहरा होगा पानी से अपने हाथों को दूर रखें कम से कम 10 घंटों के लिए गलती से मेहदी वाले हाथ पानी में चले जाएं तो उन्हें पोचने के लिए उन्हें रगड़े नहीं हाथों को नैचुरली सूखने दे हो सके तो ह पर पेट्रोलियम जेली लगा ले इससे आपके हाथ जादा सुरक्षित रहेंगे तो दोस्तों इन तरीकों को अपना कर आप भी अपनी मेहंदी का रंग और जादा गहरा कर सकती हैं अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेर कीजिए